We were discussing carbon-enriched compounds, in which we already discussed about the hydrocarbons, cyclic hydrocarbon. Okay. Now we will discuss the term carbon. Allotrope, we left the structure of the carbon identified. Okay, already we know about it, the allotropes of carbon. Now write down allotropes of carbon. And allotrope we discussed, that is the property in which allotropes are those which are having the same chemical property but different physical property. These are called allotropes. Allotropes of carbon we are having, one is the diamond, second is graphite, and the third one is Buckminster fullerene. These are the three allotropes of carbon. Now we will discuss the structure of all these. What is the structure of the diamond? What is the structure of graphite and Buckminster fullerene? So let's start with the structure of the diamond. Again, diamond and graphite both are the allotropes of carbon, having the same chemical property but different physical property, right? All of you know that diamond is a very brilliant, like a shiny substance, whereas in case of the graphite, that is very dull. Diamond is the hardest natural material. Graphite is very soft. ठीक है, वो भी हमें पता है. Diamond is used to make the different do not conduct electricity. ठीक है, that can conduct electricity. But what is the reason that diamond cannot do not conduct electricity, whereas graphite is able to conduct electricity? What is actually present? So that is totally depend upon the structure of this diamond and the graphite, by which it do not conduct and graphite conduct electricity. So let's discuss the structure of the diamond first. Write down structure of diamond. Structure of diamond. Write down. Again, diamond is the grand molecule of carbon atom. Diamond is a giant molecule of carbon atom, in which each carbon atom is linked with other four carbon atoms. In which each carbon atom is linked with other four carbon atoms, that is called the tetrahedral structure. Regular tetrahedral. We will write down that the in diamond, each carbon atom is linked with other four carbon atom by a strong covalent bond. By strong covalent bond, and makes its structure very rigid, and that is called regular tetrahedral. Okay, regular tetrahedral. ठीक है जी, ठीक है. Due to this strong covalent bond present in between, that's why it is a very rigid structure. ठीक है, and no free electron is present, no free atom, like all sided, it is bonded with the four other carbon atoms, so no free carbon atom is there. That's why they do not conduct electricity. Is it clear? That's why they do not conduct electricity. You can write down. Okay, you can write down that one. It is the tetrahedral. Okay, due to which not or specially, जो इसमें हम main कर रहे हैं कि strong covalent bond है, तो more energy is required to break the bond between them. That's why they are not able to conduct electricity. Okay, beta. Now write down the structure of graphite. Structure of graphite. Structure of
राइट डाउन स्ट्रक्चर ऑफ ग्रेफाइट में लिखो ईच कार्बन एटम, या ये कह सकते हो कि ग्रेफाइट एटम जो है इट कंसिस्ट ऑफ लेयर ऑफ कार्बन एटम, लेयर ऑफ कार्बन एटम. तो ईच कार्बन एटम इज लिंक्ड विद थ्री अदर कार्बन एटम. एक कार्बन एटम जो होता है लिंक विद द थ्री अदर कार्बन एटम. दैट इज स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड्स. अब यहाँ पे ये जो एक कार्बन एटम है, या मैं ये ले लू दिस कार्बन एटम इज वन, ठीक है, वन टू और एक इसके पीछे, ठीक है, थ्री, मतलब इट इज सराउंडेड बाय द थ्री कार्बन एटम नॉट फोर. ईच कार्बन एटम इज लिंक्ड विद द थ्री अदर कार्बन एटम बाय द स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड, ठीक है, एंड द फ्लैट्स दैट फॉर्म द फ्लैट हेक्सागोनल रिंग, ठीक है, फॉर्म अ फ्लैट हेक्सागोनल रिंग. अब मेक द अनदर वन. नजर आ रहा है एक लेयर इसके और नीचे गए. हेक्सागोनल रिंग्स की फॉर्म में अरेंज. अब यहाँ पे ये जो बीच में है कार्बन एटम, दीज आर फॉर्मिंग द स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड. ये स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड्स हैं इसके. एंड बीच वंडरवॉल फोर्सेस. दीज आर वीक वंडरवॉल फोर्सेस. ठीक है देखो. ठीक है, पाइल्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, एक लेयर के फॉर्म में, ठीक है, ड्यू टू द शीट लाइक स्ट्रक्चर. ये शीट लाइक स्ट्रक्चर होने की वजह से दीज आर वेरी सॉफ्ट सब्सटेंस. दिस इज अ वेरी सॉफ्ट सब्सटेंस ड्यू टू द शीट लाइक स्ट्रक्चर. एंड ओनली थ्री कार्बन atoms by the covalent bond, one is free. Due to this, they can conduct electricity. Due to this, they can conduct electricity. Okay? Uses of diamond and graphite that you all of you know very well. Diamond is used to make jewelry due to its brilliance. Diamond is the hardest natural material. Okay? Due to this, it is used to make the blades and the knives. ठीक है, फॉर द बोरिंग और द ड्रिलिंग पर्पसेस. इट इज ऑल्सो यूज बाय द डॉक्टर्स फॉर द आई सर्जन. एज आई सर्जन कैटरेक्ट ऑपरेशन में दे आर यूजिंग इट. ठीक है जी, नंबर ऑफ द यूजेस आर डायमंड के हो गए, ग्रेफाइट, दिस इज यूज फॉर द इलेक्ट्रोड्स, यूज एज इलेक्ट्रोड, इट कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. इट इज यूज टू लुब्रिकेंट, यूज एज लुब्रिकेंट. और ग्रेफाइट के क्या यूजेस हैं? एक लुब्रिकेंट हो गया, इलेक्ट्रोड्स हो गया, पेंसिल कोर्स, पेंसिल्स के आगे वाला जो लेड है दैट इज आल्सो विद द हेल्प ऑफ ग्रेफाइट. ठीक है, नाउ द बकमिंस्टर को ले रही हूँ, एटलीस्ट आप इतना याद रखो देखिए, बकमिंस्टर को ले रही इसमें C60 कार्बन है. ठीक है, C60
60 कार्बन एटम जुड़ के बकमिंस्टर फुलेरिन स्ट्रक्चर बनाते हैं, फुटबॉल लाइक स्ट्रक्चर. दिस इज द एलोट्रॉप ऑफ कार्बन, ठीक है, कंटेनिंग 60 कार्बन एटम ज्वाइंट टुगेदर टू फॉर्म अ स्फेरिकल मॉलिक्यूल और अ फुटबॉल लाइक स्ट्रक्चर. ठीक है जी, C60 फार्मूला याद रखना है, क्लियर है. हेक्सागनल मतलब हेक्सागनल एंड पेंटागनल, इसमें जो शेप बनती है दे आर अरेंज इन द इंटरलॉकिंग फॉर्म हेक्सागनल एज वेल एज द पेंटागनल, जिसमें से इसकी आई थिंक 20 हेक्सागन्स होते हैं और 12 पेंटागन्स होते हैं. 20 होते हैं, इसका नाम बकमिंस्टर फुलेरिन जो है अमेरिकन आर्किटेक्ट थे बकमिंस्टर फुलर, उनके नेम के साथ एग्जाम्पल करता करता उनका इसका नाम पड़ गया बकमिंस्टर फुलेरिन. इज इट क्लियर बेटे. ये डार्क सॉलिड होता है एट रूम टेम्परेचर, ठीक है, ये ना ज्यादा सॉफ्ट होता है ना हार्ड होता है. एज कम्पेयर टू द डायमंड इट इज नीदर हार्ड नोर सॉफ्ट. ठीक है बच्चे, यहां तक का क्लियर है, किसके डाउट है. आइसोमर्स वी हैड डिस्कस्ड और नॉट. होमोलोगस सीरीज, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ होमोलोगस सीरीज. इट इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड केमिकल प्रॉपर्टी. मतलब अगर इफ आई एम राइटिंग लाइक दिस, मैं लिख रही हूँ यहाँ पे ये मिथेन है ना, वी ऑलरेडी डिस्कस इथेन, ठीक है. व्हाट इज द होमोलोगस सीरीज, अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर, हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड केमिकल प्रॉपर्टीज. इनकी स्ट्रक्चर भी सेम है एंड केमिकल प्रॉपर्टीज भी सेम है, ठीक है. ऑर्गेनिक कंपाउंड हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड केमिकल प्रॉपर्टी एंड ईच, जो इसमें जो सक्सेसिव ग्रुप है, ठीक है, इन विच द सक्सेसिव कंपाउंड जैसे मीथेन इथेन, सक्सेसिव कंपाउंड इन विच सक्सेसिव कंपाउंड is differ by CH2 or 14 AMB. मतलब CH2 group और 14 AMU का difference है. हाँ जी केशव, unmute yourself. बोलो केशव. नहीं कुछ कहना, चलो. बट आई हैड रिटन इट इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड केमिकल प्रॉपर्टी इन विच सक्सेसिव ग्रुप, मतलब नेक्स्ट वन इज डिफर बाय CH2 ग्रुप और 14 AMU. कैसे, मैं यहाँ पे दोनों का फार्मूला लिख रही हूँ. दैट इज मीथेन CH4 C2 2 का डबल 4 2 प्लस 6 है ना. This is the formula of ethane. अब इनके masses निकालो. Carbon का 12 plus 1 into 4, 12 into 2 plus 1 into 6. इसी तरह से निकालते हैं ना? ठीक है? ये कितना बन गया? 12 plus 4,
अब इन दोनों का डिफरेंस देखो, 13 में से 16 माइनस करो, 14 आ गया, यानी कि दोनों डिफर कैसे कर रहे हैं, 14 AM। अब CH2 ग्रुप कैसे बना, 14 को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, एज वी आर डिस्कसिंग द हाइड्रोकार्बन चैप्टर। इस 14 मास को मेरे को दो चीजों को देना है, वन इज कार्बन, वन इज हाइड्रोजन। ठीक है, 14 में से कार्बन को कितना होता है मास नंबर 12 कितने ले लिए, देन रह गए कितने, 2 हाइड्रोजन को दे दिए, बन गया CH2 ग्रुप। इज दिस पॉइंट क्लियर, इज दिस पॉइंट क्लियर बेटे? बच्चा इज दिस पॉइंट क्लियर? अमृत, जसलीन, वनिता, हर्षित, इज दिस पॉइंट क्लियर बेटा? ओके, कि सक्सेसिव ग्रुप इज डिफर बाय 14 AMU और CH2 ग्रुप। होमोलोगस सीरीज क्या है, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हैविंग सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज एंड स्ट्रक्चर्स बट दे आर डिफर बाय द CH2 ग्रुप और द 14 AMU। ठीक है जी, अब हम इसमें होमोलोगस सीरीज में जो सबसे पहले अब हम स्टार्ट करेंगे, दैट इज द फंक्शनल ग्रुप ऑफ इनके डिस्कस करेंगे। आफ्टर दैट होमोलोगस सीरीज में वी विल डिस्कस द फंक्शनल ग्रुप, जिसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हैलोइल के। तो पहले इनको फंक्शनल ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द फंक्शनल ग्रुप, ठीक है, एटम और अ ग्रुप ऑफ एटम व्हिच मेक्स अ कार्बन कंपाउंड रिएक्टिव, एटम और अ ग्रुप ऑफ एटम और ग्रुप ऑफ एटम which makes, ये क्या करता है, इट इज an एटम और a ग्रुप ऑफ एटम्स, ठीक है, which makes a कार्बन कंपाउंड, which makes a कार्बन कंपाउंड रिएक्टिव, जो कि कार्बन कंपाउंड को रिएक्टिव करता है एंड डिसाइड्स इट्स प्रॉपर्टीज। कार्बन कंपाउंड रिएक्टिव एंड इससे आप डिफरेंट डिफरेंट इसके पढ़ोगे फंक्शनल ग्रुप। सबसे पहले हम करते हैं हेलो एल्केन्स, इसको ध्यान ध्यान से साथ में समझ लेना, बहुत ज्यादा नहीं करना, बट एट लीस्ट आपको फंक्शनल ग्रुप सारे पता होने चाहिए। ठीक है, सबसे पहला फंक्शनल ग्रुप है हेलो ग्रुप, फर्स्ट फंक्शनल ग्रुप हम करने लगे हैं हेलो ग्रुप। हेलो ग्रुप, हेलो वर्ड तो यूज होता है, दैट इज फॉर द हैलोजंस, ठीक है, जिसको हम एक्स लिख देते हैं, एक्स इज कॉल्ड हेलो एल्केन्स भी लिख देते हैं, हेलो ग्रुप हो गया एक्स मीन, जैसे आपने वो हैलोजंस की सीरीज करी थी ना, फिर कल बाहर आई इन द सेम वे, क्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, दीज आर द हैलोजंस। सो एडिशन ऑफ दिस वन टू द एल्केन ग्रुप दैट मेक्स द हेलो ग्रुप और द हेलो एल्केन्स। ठीक है, कैसे, पहले हेलो हेलो एल्केन्स कर लेंगे मिथेन। जब यहां से एक हाइड्रोजन रिमूव हो गया और उसकी जगह पे कोई भी हेलो ग्रुप आ गया, देन लुक, ठीक है, नाउ व्हाट इज द नेम ऑफ दिस कंपाउंड, व्हाट इज द IUPAC नेम एंड व्हाट इज द कॉमन नेम ऑफ दिस कंपाउंड। IUPAC नेम में हम क्या करते हैं, अमृत, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस कंपाउंड,
हाँ जी अमृत, डू यू नो एनीवन नोज द नेम? हाँ जी ध्रुव मेहता, ध्रुव मैंने क्लोरोमीथेन, हाँ सॉरी दोबारा बोलना। क्लोरोमीथेन कैसे आईयूपीएसी नेम में सबसे पहले हम किसको प्रेफरेंस देते हैं? मैम जो फंक्शनल ग्रुप लगाओ गेस्ट को, जैसे हमने आईयूपीएसी नेम में गेस्ट को दैट। हाँ जी ठीक है। देन नंबर ऑफ द कार्बन एटम वन, दैट इज मिथ, बॉन्ड इज सिंगल ए, क्लोरो मिथेन। एंड व्हाट इज इट्स कॉमन नेम? अगर मैं इसको कंडेंस फॉर्मूला में लिखूं तो क्या बना लाइक दिस, व्हाट इज इट्स कॉमन नेम? इसका कॉमन नेम क्या है? कोई बोलेगा व्हाट इज द कॉमन नेम ऑफ दिस कंपाउंड? कोई देखो कॉमन नेम दैट इज मिथाइल क्लोराइड, इज इट क्लियर? अब इसका जो फार्मूला बना हेलो ग्रुप का, हम मिथेन में लिखते थे CnH2n+2, यहां से अब वन हट गया, वन रह गया, साथ में लग गया एक्स। तो जनरल फार्मूला ऑफ हेलो ग्रुप क्या बन गया? CnH2n+1X, एक्स मतलब हेलोजन, दो की जगह पे एक रह गया, एक की जगह पे क्या लग गया? हेलो ग्रुप। ठीक है, एक और बना के देख लो इसका। Now, what is the name of this compound? What is the name of this compound? Unmute करा हुआ है मैंने। Answer दो, what is the name of this compound? मैम क्लोरोइथेन। क्लोरोइथेन। क्लोरो फंक्शनल ग्रुप हो गया, वो कार्बन है, एक बॉन्ड सिंगल है, क्लोरोइथेन। And what is the common name? इथाइल क्लोराइड। इथाइल क्लोराइड। इथाइल क्लोराइड। मिथाइल कैसे बना? अब इसका कंडेंस फार्मूला क्या बनेगा? CH3CH2Cl, या तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ, है ना? या मैं C2H5Cl is इथाइल, so इसका कॉमन नेम हुआ इथाइल क्लोराइड। इसका कॉमन नेम हुआ इथाइल क्लोराइड। Is this clear? Is this point clear बेटा? इसी तरह से तीन हो जाएगा तो प्रोपाइल। Next function group करते हो alcohol। Next function group बेटा इसमें common name है वो condensed करके ethyl की form में बताओगे, और जो IUPAC name है वो function group के साथ carbon form करोगे। Second लिखो alcohol। ओल ग्रुप लगता है इसमें, ठीक है? अल्कोहल ओ एच और ओल ग्रुप एड होता है, ठीक है जी? जैसे हमारे पास फार्मूला क्या है CnH2n+2, है ना? अब उसकी जगह पे क्या हो जाएगा? इसकी जगह पे ये हट गया, वन रह गया। चलो मैं यहां लिखती हूँ CnH2n+1 रह गया, जनरल फार्मूला बिकम्स एल्केन सीरीज से जनरल फार्मूला जो है OH लग गया। ठीक है, कैसे? ये देखो ये हो गया आपके पास मिथेन में से एक रिमूव हुआ और OH ऐड हुआ, तो इसका नाम क्या हो गया? मिथेन। मिथेनॉल। देखो कार्बन एक है, मिथ बॉन्ड सिंगल है, तो ये मिथेन। OH लगा, ओल। ठीक है,
बट टू वोवल इकट्ठे नहीं आएंगे सो इट विल बिकम एम ई सी एच ए एन ओ एन ई कट जाएगा वहां से और इट विल बिकम मिथेनोल. दो वोवल इकट्ठे नहीं लिखने हमने तो है क्या एक कार्बन मिथ सिंगल बॉन्ड एन एन की जगह ई कैंसिल होकर लग जाएगा ओल मिथेनोल. And what is the common name of methyl alcohol? CH3OH, that is methyl alcohol. Is it clear, bete? मैम पहले तो हम जैसे गेस्ट का नेम लिख रहे थे तो अब हमने पहले फंक्शनल ग्रुप का नेम लिखना. फंक्शनल ग्रुप और गेस्ट की बात है हमने यहाँ जो सफिक्स जो है वो OH को ओल ग्रुप लगा देना. ओल ग्रुप लगाया हमने. देखो बेटा हम IUPAC नेम में क्या करते हैं नंबर ऑफ कार्बन एटम काउंट करते हैं एंड सिंगल बॉन्ड्स मतलब बॉन्डिंग देखते हैं. केस में नंबर ऑफ कार्बन एटम सिंगल था एक कार्बन था बॉन्ड सिंगल है मिथेन ग्रुप अटैच हो गया मिथेनोल. मैम जैसे वही कह रही हूँ पहले हम क्लोरो पहले लिख रहे थे वहां पे इसमें हम वहां पे ओएल बाद में लिख वहां पे क्या होता है कि जो हेलो ग्रुप है उसकी प्रेफरेंस पहले दी जाती है क्योंकि वो ऐसा गेस्ट आ गया. यहाँ पे जो हेलो ग्रुप के अलावा जो हम ऐड करते हैं वो हमारे पास पीछे की तरफ ऐड होते हैं एज अ फंक्शन ग्रुप.